हम सोचते हैं हम कितने अकेले हैं, हमारे बाप कितने अकेले हैं यार। हम तो फिर भी इस उम्र में दोस्तों के साथ बैठ जाते हैं, हम ऐसी बातें कर लेते हैं, पॉडकास्ट के सहारे ही सही बात तो हो जाती है। हमारे बाप कितने अकेले हैं। और जब वो उदास भी होते हैं ना, पापा बोलो ना, बोलो, मस्ती मजाक कर लो, वो बोलेंगे नहीं, पर उनको पता है उनका बेटा साथ खड़ा है। वो सिंबॉलिक लेवल पे ही बात हो जाती है, वो आंखों में देख लेते हैं मेरा लाल है, देख लेगा। फिर आप उस स्टेज पे जाते हो जहाँ आपका बाप ना इतना प्राउड होता है कि मेरा बेटा ये कर रहा है। उसके मन में वो दैट क्लिक भाई, वो इट वाज अ लाइफ चेंजिंग मोमेंट फॉर मी।